कनाडा में अगर आपको गाड़ी साफ़ करवानी है तो यहाँ पर 2 से 3 किस्म के कार वॉश स्टेशंस मौजूद हैं। एक ये है जहाँ पर आपको ज़्यादा मेहनत दरकार नहीं है। आइए यहाँ से गाड़ी वॉश करवाते हैं। इस स्टेशन पर तकरीबन 1 से 2 मिनट के अंदर आपकी गाड़ी धुलकर साफ़ हो जाएगी। इसके अलावा एक और स्टेशन है जहाँ पर आपको गाड़ी से उतरना होगा, गाड़ी खुद साफ़ करना पड़ेगी। अगर आपके पास वक्त की कमी है या आप थके हुए हैं तो आप 1 से 2 मिनट के अंदर यहाँ से गाड़ी धुलवा सकते हैं।